नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विकास और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने ओप्पो के मोबाइल में किसी भी ओप्पो के मोबाइल में रिंगटोन कैसे चेंज कर सकते हैं और अपने मनपसंद की रिंगटोन कैसे लगा सकते हैं। तो अगर आप जानना चाहते हैं तो मेरी वीडियो में बने रहें और बीच में ना छोड़ें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो। तो गाइस इसके लिए आपको जाना पड़ेगा सेटिंग में, अपने मोबाइल के सेटिंग में चले जाइए। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे आपको कई सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते होंगे। आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन, आपको इस पर टच करना है। इस पर टच करने के बाद यहाँ पे आपको कई सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। फिर आपको यहाँ पे रिंगटोन लिखा हुआ दिखाई दे जाएगा, आपको इस पर टच करना है। इस पर टच करने के बाद यहाँ पे आपके पास कई सारी रिंगटोन आ जाएगी। तो यहाँ पे आप रिंगटोन चेंज कर सकते हैं अपने मनपसंद की। अगर आप चाहते हैं गैलरी में से लेना, अपने मेमोरी कार्ड में से लेना, तो यहाँ पे आपको ऊपर फ्रॉम फाइल्स लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, आपको इस पर टच करना है। इस पर टच करने के बाद आपको जो म्यूजिक गैलरी है यहाँ पे रिफ्रेश होकर यहाँ पे आ जाएगी। तो उसमें थोड़ा टाइम लग सकता है। तो यहाँ पे हमारी जो गैलरी है आ चुकी है। इसके बाद यहाँ पे आप अपने हिसाब से रिंगटोन देख सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास एक रिंगटोन है हैंग आउट कॉल्स, मैं इस पर टच करता हूँ और ये बजा के आपको दिखा देगा। फिर आपको इसे ऊपर साइड बैक कर देना है, आपको बैक का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, इस पर टच करके बैक कर देना है और यहाँ पे आपकी जो वाली रिंगटोन है सेव हो चुकी है। अब आप कॉल करेंगे तो वाली आपकी रिंगटोन बजेगी। तो दोस्तों शायद आपको समझ में आ गया होगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।